एक और द्विपक्षीय सीरीज में टीम इंडिया ने किया कमाल। कप्तान रोहित है बेमिसाल। जी हां, रोहित शर्मा बेमिसाल कप्तान है। जब से उन्होंने टीम इंडिया की कमान संभाली है और प्रॉपर तरीके से उनको टीम इंडिया की कमान सौंपी गई है, टीम इंडिया अजेय है। उसको कोई भी टीम हरा नहीं पाई है। लगातार बैक टू बैक हमने सीरीज जीती है। 3-0, 3-0, 3-0, 3-0। हम लगातार 12 मैच जीत चुके हैं रोहित शर्मा की कप्तानी में, और कोई भी टीम हमें हराने में नाकामयाब रही है। यही जलवा है, यही जादू है हिटमैन रोहित शर्मा का और उनकी कप्तानी का। जब से रोहित शर्मा को फुल टाइम कैप्टन बनाया गया है टीम इंडिया का, सबसे पहले उन्होंने न्यूजीलैंड को T20 सीरीज में 3-0 से हराया। उसके बाद वेस्ट इंडीज को वनडे सीरीज में 3-0 से हराया। उसके बाद वेस्ट इंडीज को भारत में ही T20 सीरीज में 3-0 से हराया, और उसके बाद श्रीलंका को घर में ही T20 सीरीज में 3-0 से मात दी। यानी कि 12 लगातार कॉन्जिक्यूटिव विंस फॉर टीम इंडिया अंडर रोहित शर्मा कैप्टनसी। लगातार 12वीं जीत रोहित की कैप्टनसी में। जब से वो फुल टाइम कैप्टन टीम इंडिया के बनाए गए हैं, तब से टीम इंडिया को नसीब हुई है। ये कप्तानी का जादू कह लें, टीम इंडिया की अच्छी परफॉर्मेंस कह लें, या फिर विरोधी टीम का थोड़ा कमजोर होना कह लें, आप जो भी फैक्टर अपने आप को मान सकते हैं, मान लीजिए। लेकिन लगातार रोहित शर्मा की कप्तानी में हम सीढ़ी दर सीढ़ी चढ़ते जा रहे हैं, और टीम इंडिया को रोहित शर्मा ने T20 में नंबर 1 भी बना दिया है। पिछले मैच में जब टीम इंडिया ने श्रीलंका को हराया था, हम तभी नंबर 1 बन गए थे। यानी कुछ तो जादू है। हिटमैन को ऐसे ही जादूगर नहीं कहा जाता क्रिकेट का। उनकी कप्तानी में कुछ तो जादू है कि चीजें उनके हिसाब से बनती चली जा रही हैं, उनके फेवर में बनती चली जा रही हैं। रोहित शर्मा जो भी फैसला लेते हैं टीम इंडिया के हित में होता है, और रिजल्ट आपके सामने है। लगातार 4 सीरीज हमने 3-0 से जीती है। अभी तक जब से फुल टाइम कैप्टन बने हैं रोहित शर्मा, हमने एक भी मैच हारा नहीं है। यह सबसे बड़ी बात है रोहित शर्मा की कप्तानी में। कह सकते हैं कि बेमिसाल, लाजवाब, कमाल कप्तानी रोहित शर्मा की। हिटमैन शर्मा लगातार अपनी छाप छोड़ते चले जा रहे हैं और टीम इंडिया को एक के बाद एक सीरीज जिताते चले जा रहे हैं। फिलहाल आप क्या सोचते हैं रोहित शर्मा की कप्तानी के बारे में, बताइएगा जरूर। लेकिन रोहित शर्मा ने एक के बाद एक और कीर्तिमान अपने नाम कर लिया है, और एक और बायलैटरल सीरीज में सुपड़ा साफ करने का कीर्तिमान अपने नाम कर लिया है। बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिए, और हां, हमारे चैनल को सब्सक्राइब और फॉलो करना मत भूलिएगा, ताकि आप क्रिकेट की कोई भी खबर मिस ना करें। चाहे स्पोर्ट्स की ब्रेकिंग न्यूज हो या क्रिकेट का कोई अपडेट, प्लेयर्स की मस्ती हो या हो मैदान का लाइव एक्शन, हर वीडियो मिलेगा न्यूज 24 स्पोर्ट्स पर। हम कंट्रोवर्सीज भी मिस नहीं करते, तो जुड़िए हमारे साथ और देखते रहिए न्यूज 24 स्पोर्ट्स।